आज से लगभग 60 करोड़ साल पहले हमारे धरती पर ऐसे ऐसे जीव पाए जाते थे जिसकी आप कभी कल्पना भी नहीं कर सकते। अगर हम बात करें सबसे ताकतवर और खतरनाक जीव की, जिसके दहाड़ से पूरा अमेज़न जंगल गूंज रहा था, इस विशाल जीव का नाम था टाइटैनोबोआ कोबरा और अजगर जैसे सांपों को पल भर में निगल जाता था। इसकी लंबाई लगभग 50 फीट के आसपास में था और चौड़ाई 4 फीट था, जो मगरमच्छ का शिकार करना बेहद पसंद करते